वो ये हसद वाले लल्ली छली, ये तो इंसानों के आसरे पे हैं, हम उस सच्चे बादशाह के आसरे पे हैं। ये ताल्लुक वास्ते के जोर पे खुद को बनाना चाहते हैं। हमें तो रब ने बना दिया, हमारा एक अलग किरदार है। नाम होता है तो बदनाम होते हैं, हम गुनहगार जो भी होते हैं सरेआम होते हैं। हाँ ना, उत्ते रब अच्छा है, तले सब अच्छा है, मेरा तो रब काफी है, बाकी सब इजाफी है।